स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपका आपके अपने YouTube चैनल TR मेडिसिन इन्फॉर्मेशन में, जहां आप जान पाते हैं स्वास्थ्य व दवाइयों से जुड़ी संपूर्ण जानकारी। दोस्तों जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, आज हम आपको सीना रैश सिरप के बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे, जिसके बारे में आज हम जानेंगे इसकी कंपोजिशन की, कौन सी कंपनी मैन्युफैक्चर करती है, कितना इसका प्राइस है, किन किन समस्याओं को ठीक करता है, डोज कितनी लेनी चाहिए, साइड इफेक्ट्स क्या क्या है तथा इस सिरप का यूज करते वक्त कौन कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं इसके कंपोजिशन की। इसमें है पैरासीटामोल, पैराल्फिन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरफेनार्मिन माल्ट, सोडियम साइट्रेट सिरप। अगर बात करें इसकी कंपनी की तो इसको सेंटर फार्माक्यूटिकल्स द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है, जो कि बहुत बड़ी कंपनी है। अगर बात करें इसके प्राइस की तो यह 133 रुपये में एक 75 ml का सिरप आपके आसपास के मेडिकल स्टोर पर बहुत आसानी से मिल जाएगा। अगर बात करें किन किन समस्याओं को ठीक करता है, कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स और उसके साथ होने वाले बुखार के लिए उपयोग कराया जाता है। जब बच्चे को नज़ला, खांसी, बुखार, नाक का बहना, आंखों से पानी आना, आंखों का लाल होना, छींके का आना, नाक का बंद होना, सर दर्द होना, गले और नाक में दर्द होता है, इन सभी कंडीशन में इस सिरप का यूज किया जाता है। इस सिरप में पैरासीटामोल का काम बुखार के लिए तथा सर दर्द, बदन दर्द में उपयोग के लिए कराया जाता है। फेनार्फिन का काम नज़ले, खांसी के लिए होता है। फेनार्फिन एक एंटी एलर्जिक है, यह नज़ले जुकाम में कार्य करता है। क्लोरोमाइन का कार्य, यह एक एंटी एलर्जिक है, यह एलर्जी को ख़त्म कर सर्दी का होना, छींकों का आना, नाक से पानी आना, इन सब को कंट्रोल करता है। सोडियम साइट्रेट का कार्य कफ को पतला करके बाहर निकालने का कार्य करता है तथा खांसी को ख़त्म करने का कार्य करता है। फ्रेंड्स, यह बहुत ही अच्छा कोल्ड सिरप है। यह चारों कॉम्बिनेशन मिलकर बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बनाते हैं और बच्चे की सर्दी खांसी कंट्रोल करके जल्दी ठीक करने का कार्य करते हैं। अगर बात करें इस सिरप के डोज की, फ्रेंड्स, प्रत्येक पेशेंट का वजन, उम्र के हिसाब से मेडिसिन देने की सलाह दी जाती है। आप जब भी मेडिसिन ले, डॉक्टर से सलाह अवश्य लिए, परंतु 6 महीने से 1 साल तक के बच्चे को 2.5 ml दिन में 2 से 3 बार देने की सलाह दी जाती है। 1 साल से 5 साल तक के बच्चे को 5 ml दिन में 2 या 3 बार देने की सलाह दी जाती है। अगर बात करें इस सिरप के साइड इफेक्ट की, वैसे तो यह बहुत ही सेफ मेडिसिन है, इसके बहुत कम साइड इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं, परंतु कभी कभी कुछ कॉमन साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे वोमिटिंग का होना, उल्टी का आना, डायरिया होना, स्किन पर रेसेस का होना, लाल लाल चकत्ते पड़ना, या फिर आपके बच्चे को ज़्यादा नींद आ सकती है। अगर बात करें इस सिरप को यूज करते वक्त सावधानी क्या क्या बरतनी चाहिए, बच्चे को सही डोज दे और इस सिरप के साथ अन्य कोई कोल्ड सिरप की मेडिसिन न दे। सिरप का यूज करने से पहले एक्सपायरी जरूर देख ले। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि औरों को भी मेडिसिन की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।